दोस्तों नमस्कार, आपका बिग इंडियन सेल चैनल में स्वागत है। आज के अपने टॉपिक पर बात करने से पहले निवेदन है कि वीडियो में बताई गई जरूरी जानकारी नोट कर ले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी क्लिक करें और कमेंट करके अपना फीडबैक भी देवे। चलिए बात करते हैं आज के अपने टॉपिक पर। आज का टॉपिक है वासावलेह। वासावलेह एक बहुत ही शानदार और उपयोगी औषधि है जो सभी के लिए फायदेमंद होता है। यह एक चटनी के रूप में होता है जो सेहत के लिए बेहतरीन उत्पाद होता है। इसके सेवन से खांसी और जुकाम रोग दूर होते हैं। तो आइए जानते हैं वासावलेह के बारे में। वासावलेह को अड्डूसा का रुपए, खांड, शहद, गाय का घी, पिपली आदि से मिलाकर विधि पूर्वक बनाया जाता है। वासावलेह के उपयोग वासावलेह के सेवन से खांसी और जुकाम रोग दूर होते हैं। यह अस्थमा की खांसी के लिए अत्यंत गुणकारी होता है। यह राजयक्ष्माकाश, श्वास, रक्तपित्त, पार्श्व ज्वर आदि को भी दूर करता है। ये किसी भी खांसी जुकाम हो सब में बहुत अच्छा लाभ देता है। वासावलेह की सेवन विधि। वासावलेह को 1 चम्मच दिन में 2 बार सेवन करना है दूध के साथ। दोस्तों वासावलेह बहुत सी ऑनलाइन शॉपिंग साइटों पर मिलता है जैसे Amazon, कामधेनु, laboratories.com आदि कई साइट्स पर मिलते हैं। आपकी सुविधा के लिए हमने वासावलेह के लिंक डिस्क्रिप्शन में लिख दिए हैं ताकि आपको बेस्ट क्वालिटी के वासावलेह बिना किसी प्रॉब्लम के घर बैठे मिल जाए और आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़े। आप इन लिंक्स पर क्लिक करके इन वासावलेह को खरीद सकते हैं। वैसे ऑनलाइन शॉपिंग से पैसे और समय दोनों की बचत होती है। किसी भी जानकारी के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 0141237288 पर सोमवार से शनिवार दिन के 11 बजे से 6 बजे तक फोन कर सकते हैं। दोस्तों आशा है कि आपको हमारा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें। अपने मित्रों और रिश्तेदारों को भी ये वीडियो जरूर शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। बिग इंडियन सेल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को क्लिक करें। इससे आपके पास हमारे वीडियो बिना देरी के पहुंचते रहेंगे। बिग इंडियन सेल चैनल पर आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, उनको भी देखिएगा। हो सकता हो उनमें से कोई आपके काम का हो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप सदैव मुस्कुराते रहे, खुश रहे, मस्त रहे, इसी कामना के साथ नमस्कार, जय हिंद। दोस्तों नमस्कार।